ਸਤਾਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਭੀਮ ਰਾਓ ਅੰਬੇਡਕਰ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਨੈਟ ਤੇ ਦੇਖ ਲਓ ਇੱਕ ਸਤਾਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਔਰ ਯੂਐਨਓ ਵਿੱਚ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟੈਚੂ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਚਿੰਨ੍ਹ ਸਾਬਤ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਰਾਓ ਦੇ ਪੰਜ ਸਮਾਰਕ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਣਾਏ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਰਿੰਦਰ ਭਾਈ ਮੋਦੀ ਪੰਜ ਪੰਜ ਬਣਾਏ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਬਾਕੀ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਸੀ ਸਾਰੇ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਤਾਂ ਸੁਣਨੇ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਤਾਲੀਮ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਣਾ ਇੱਥੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਬਚਪਨ 'ਚ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਯਤੀਮ ਜੈਨ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਿਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਦਰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਮੈਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਗਿਆ ਹੁਣ ਵੀ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋੜਿਆਂ 'ਚ ਹੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਸੁਣਨੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਲਾਈਨ ਦੇ ਇਹ ਗ੍ਰੈਮਰ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਆ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਸਵਾ ਸੂਫੀਜ਼ਮ ਤੋਂ ਸੰਗੀਤ ਤੋਂ ਸਵਾ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਪਰ ਉਹ ਸਾਈਂ ਜੀ ਨੇ ਬਚਪਨ 'ਚ ਸ਼ੇਰ ਸਿਖਾਤਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਹੈ ਖਰੀਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਮ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਰਹਤੇ ਹੈ ਤਲਬਗਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਮ ਐਨ ਕੋਦਰ ਵਾਸੀਓ ਸੱਚ ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦਿਓ 10 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਯਾਦ ਆ ਨਾ ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ ਫੁੱਲ ਕਮਲ ਦਾ ਫੁੱਲ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ 10 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਮਲ ਦੇ ਫੁੱਲ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਾਉਣੀ ਆ ਫਿਰ ਆਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋੜੇ ਝਾੜਾਂਗੇ ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਜੈ ਜੈ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮ ਵੰਦੇ ਵੰਦੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨਰਿੰਦਰ ਭਾਈ ਮੋਦੀ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਸਾਈਂ ਬਾਬੂ ਲਾਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਜੈ ਹੋਈ ਕਹਿਣਾ ਸਾਈਂ ਲਾਡੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਬਾਬਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆ ਜਿਹਦੇ ਰੋ ਖੁਸ਼ ਰਵੋ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਛਾ ਕਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਮੈਨੂੰ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਨ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਬਲਕਿ ਇਮਤਿਹਾਨੀ ਪਰਚੀ ਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਆਸੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੋਲ ਤੇ ਦੋ ਲਾਈਨਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨਕੋਦਰ ਕੇ ਵਾਸੀਓ ਗਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮਜ਼ਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਕੋਦਰ ਕੇ ਵਾਸੀਓ ਆਪਣਾ ਕਰਨਾ ਭੂਲ ਤੁਹਾਰਾ ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕੌਣ ਸਾ ਹੈ ਫੂਲ ਕਮਲ ਕਮਲ ਕਾ ਫੂਲ ਕਮਲ ਕਾ ਫੂਲ ਕਮਲ ਕਾ ਫੂਲ ਜਿੱਦਣ ਦੀਪਕ ਤੇਲੂ ਵਰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਮਿਲੀ ਦੇਖਾਂਗੇ ਪਾਰਟੀ ਕਿਹੜੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਭੱਜ ਗਏ ਸੀ ਜਲੰਧਰ ਚ ਇੱਕ ਛਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਡਟਿਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦੀਪਕ ਤੇਲੂ ਆਹ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਡਟਿਆ ਸੀ ਇਹਨੇ ਬੀਜੇਪੀ ਬਚਾਈ ਆ ਜਲੰਧਰ ਚ ਲੋਕੋ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਆਉਣਗੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਵੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਟੇਜ ਤੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਰਾਜੀ ਰਹੋ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਸਾਡੇ ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਲੀਡਰ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੁਰਾਗ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੁਰਾਗ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੁਰਾਗ ਠਾਕੁਰ ਜੀ ਭਾਰਤ ਮਾਤਾ ਕੀ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ
सम्मानित मंच, उपस्थित सभी मेरे प्रिय भाई और बहनों और मीडिया से आए हुए मेरे प्रिय मित्रों, मैं आप सबके बीच में आया हूं भारतीय जनता पार्टी के लोकप्रिय उम्मीदवार इंद्र इकबाल सिंह गढ़वाल जी के लिए आपका सहयोग, समर्थन, आपका कीमती वोट मांगने के लिए। और आप इतनी बड़ी संख्या में आकर अपना आशीर्वाद देने आए हैं, मैं दिल की गहराइयों से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, आपका आभार प्रकट करता हूं। मेरे नाल मंच ते जिथे साडे लोकप्रिय उम्मीदवार अटवाल साहब बैठे ने, नाल ही साडे लोकसभा दे सांसद ते दुनिया भर च जिन्हां दा एड्डा वड्डा नाम होया है, आदरणीय हंसराज हांसी, साडे पूर्व सांसद रहे वड्डे वीर सुनील जाखड़ जी, सारे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, असी सारे तुहाडे अगे की एक ही गुहार लगाण आए ने कि तुसी 9 साल का मौका दिता कांग्रेस के सांसद नूं तुहाडी आवाज चक्कण दा, लोकसभा च 9 साल च 9 वारी भी नहीं बोले, जे बोले होंगे तो शायद तुहाडी आवाज उत्थे गूंजी होंगी, लेकिन 9 साल बाद भी उसी परिवार का विधायक, उसी परिवार का सांसद, हूं भी टिकट दी तो उसी परिवार को, हूं कांग्रेस वाले भी कहते असी आक चुके हैं, कितने होर देखना चाहते हैं। तुसी पिछले साल मौका दिता आम आदमी पार्टी को कि राज्य के विच उन्हें सरकार बना के दी, वड्डे वड्डे वायदे किए, मेरी भैणों को कहा कि इन्होंने खाते 1000-1000 रुपया आ जाना है, 14 महीने बीत गए, 14,000 रुपए तो मेरी भैन के खाते इकट्ठे हो गए, उन्हें होए कि नहीं होए, हां कि ना, वो कोई तो हां करो, सारे ना ही करते हैं। जी अगे भैन बैठी इन्हें खाते च आए कि पिछलियां दे आए, किसी दे नहीं आए, जे तुहाडे खाते कोई नहीं आया तो उन्होंने खाते भी कोई वोट नहीं जाना चाहिए मेरे भैनों के लिए, तुहाडे खाते पैसा नहीं आया, इन्होंने अपने खाते भरन का कोई काम नहीं छड्डिया, इन्हे का किसी MLA का नाम ले लो, कोई सट्टेबाजी च अगे है, कोई प्लाटा से कब्जे करने अगे है, किसी का रिश्तेदार स्कूल च जाके डाका मारता है, कोई तबादले च पैसे खाण का काम करता है, क्योंकि जिहड़ा इन्हां दा सरदार अरविंद केजरीवाल वो दिल्ली च बैठा अपना शीश महल 45 करोड़ रुपए का बनाता, 45 करोड़ रुपए का, जिहड़ा कल तक कहता सी मैं ना सरकारी गड्डी लाऊंगा, ना सरकारी मकान लाऊंगा, ना सिक्योरिटी लाऊंगा, आज एक नहीं 2-2 राज्य की सिक्योरिटी ले ली, छोटी गड्डी नहीं 5-5 गड्डिया लैके चलता है, ते दिल्ली च अपना मकान बनाने लई 3 करोड़ रुपए के पर्दे लगाए, 8 करोड़ रुपए का मार्बल बिछाया, 16 करोड़ रुपए दी दीवारा खड़िया कीतिया, कुल मिला के 45 करोड़ रुपया खर्च किया, नहाण लई स्विमिंग पूल बनाया 8.5 करोड़ का, तुहाडे नूर वै तुहाडे नखोदर इत्थे किसी दे घर च कोई 3 करोड़ के पर्दे लगे, किसी दे लगे जी, किसी दे भाई साहब तुहाडे घर लगे 3 करोड़ के पर्दे, स्विमिंग पूल बनया किसी दे, ए अपने आप नूं आम आदमी कहंदे ने, इहनां दा वड्डे वड्डे अमीरां नूं पिछे छड्डदा, एक प्लॉट ते घर सी उहदे नाल ढिड ने अरविंद केजरीवाल जी दा भरिया, 4 प्लॉट अगले खाली करा के अपनी वड्डी कोठी बना ली उत्थे, इहनां ने होर तां छड्डो, इहनां दा उप मुख्यमंत्री शराब घोटाले दे विच जेल चला गया, ए उहनूं इमानदारी दा सर्टिफिकेट वंडी फिरदा है, ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਘੋਟਾਲੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇੱਕ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰੀ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਮੰਨਣਗੇ, ਉਹ ਮੰਨੋਗੇ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਅਪਮਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਲਈ ਸ਼ੀਸ਼ ਮਹਿਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਘੋਟਾਲੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ,
तीजा जिहड़ा भ्रष्टाचारी सतेंद्र जैन स्वास्थ्य मंत्री सीगा 11 महीनों तो जेल च पिया ते 11 महीनों तो अरविंद केजरीवाल सर्टिफिकेट वंडी फिरदे ने कि इहनूं भारत रत्न दे दिओ भारत रत्न दे दिओ। वो जेड़ा भ्रष्टाचार करके जेल च पिया भारत रत्न किन्ने देना है? इन्हां दा इत्थे पंजाब दा हाल देखो, इन्हां दी सरकार बनी 2 महीनों च इन्हां दे स्वास्थ्य मंत्री दा इस्तीफा होया कि नहीं होया? भ्रष्टाचार दे करदे इस्तीफा होया कि नहीं? सिंगले दा होया कि नहीं होया? इत्थे दी जनता नूं पता नहीं मेरे ख्याल नाल इस्तीफे होए कि नहीं? जे होया तां क्यों आवाज चाहीदी? मैं तां दिल्लीओं आया, मैं तां थोड़ी बहुत तुहाडे वांगू पंजाबी बोलण दी कोशिश कर रहा है। हो सकता मेरी पंजाबी बोलने च कमी हो, लेकिन मैं सच्चाई है दस रहा कि इन्होंने बंदे 2 महीने पहला मंत्री चले गया, फिर फूड एंड सिविल सप्लाई मंत्री चले गया, आज मैं गड्डी बैठा बैठा कोई फोन पे वीडियो दिखा रहा थे, मैं तो देख के शर्म आ गई। मैं जो तीजे मंत्री का वीडियो चलता पिया वो घर परिवार च देखे कौन? इन्हें तो कारनामे देखो की करी फिर हूँ इतने खुदर खुदर शुरू हो गया। केड़ा वीडियो है वो है कि ये किता की है? फटे चकते ने फटे चक नाम है की नाम है? अच्छा कटारू चक मैंने फटे चक ही कहे जा रहे थे। अच्छा वीडियो फटे चक एहो जिहा हाल पंजाब की सरकार का। तीन तीन मंत्री बेहाल हो गए, दो दो विधायक इन्हों के घोटाला करते फड़े गए। इत्थे नहीं रुके, जलंधर के किसी विधायक का नाम ले लो, कोई सटोरिया है, कोई उगराई करने वाला है, कोई दबके मार के पैसे लैन वाला है, होर तो छो मेरा वीर इतने शैफी चावला खड़ा सी, असी युवा मोर्चा के साथी हैं, लेकिन याद करो ये भरा टिमी चावला साढ़े वीर यही इतने ही फिरौती के चक्कर च मार दिता गया। अज पंजाब का हालात की करते ने? जेलों च बैठे गैंगस्टर उगराई करते ने, फिरौती मांगते ने, चाहे खिलाड़ी उन्हें मौत दे घाट उतार दिता जाता है, गायक उन्हें मौत दे घाट उतार दिता जाता है, उद्योगपति उन्हें मौत दे घाट उतार दिता जाता है, ते जिहड़े आतंक फैलाण वाले ने वो कोई खुला घूमता है तो कोई जेलों तो बैठ के अपनी गैंग चलाता है। कि इहो जिही आम आदमी पार्टी चाहीदी है तुहानू? पहले कांग्रेस ने संरक्षण दिता ते हुण आम आदमी पार्टी एक काम ते लगी है। साडा पंजाब बड़े औखे वेले तो निकलिया है, असी ओह टाइम देखिया जदों शाम के 5-6 बजे तो बाद गली च कोई बुलेट निकल जाता है तो लोगों को डर लगता है पता नहीं कौन आ गया, कंबल भेट के कोई निकल पता नहीं कौन आ गया, असी ओह वापिस समय नहीं देखना चाहते। आम आदमी पार्टी वाले ओह जिही ताकत नूं संरक्षण देंदे ने जिहड़े पंजाब दे विच आतंक का माहौल खड़ा करना चाहते। तुहानू सारयां नूं याद होएगा यह मुकर गए सी तुहानू मुफ्त च बिजली देण लई, लेकिन तुसीं मुख्यमंत्री की सीट हराई, बाय इलैक्शन तां जाके कितें बिजली दे बिल माफ करन लगे, तुसीं जलंधर दे हलके च इहनां नूं हरा के दिओ तां तुहाडे खाते च पैसे आने शुरू होने, नहीं तां नहीं पाने इहनां ने। हुण मौका आया वोट की चोट देण दा, सुत्ती सरकार नूं भ्रष्ट सरकार नूं जगाण दा। इत्थे कह रहे सी कि हंसराज हंसी डॉक्टर भीमराव अंबेदकर जी बारे, अरे भीमराव अंबेदकर जी ने सानू संविधान दिता है, लेकिन ना कांग्रेस ने मान सम्मान दिता ना आम आदमी पार्टी ने दिता, लेकिन नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई जिथे भीमराव अंबेदकर जी का जन्म होया, जिथे शिक्षा हुई, जिथे दीक्षा हुई, जिथे उन्होंने अपना साह आखिरी सांस लिती, वो सारिया पंजां थावां ते पंज तीर्थ बनाने का काम किसी ने किया तो नरेंद्र मोदी की सरकार ने किया। चाहे नागपुर होवे, मऊ होवे, दिल्ली होवे, मुंबई होवे या इंग्लैंड होवे, बॉम्बे च 400 करोड़ की जमीन लाके हिंदू मिलती उत्ते स्मारक बनाया गया, दिल्ली अलीपुर च बनाया गया, दिल्ली जिथे मैं 14 जनपद से पहले रहिंदा सी उहदे बिल्कुल सामने अंबेदकर भवन कन्वेंशन सेंटर बनाया गया, 7,000 करोड़ रुपया साडे अनुसूचित जाति दे SC बच्चों लई वजीफा मोदी सरकार ने शुरू किया है। अंबेदकर जयंती नहीं देश दे विच मनाई जांदी सी,
मोदी जी ने आके 14 अप्रैल की छुट्टी करती 26 नवंबर संविधान दिवस मनाने का काम भी नरेंद्र मोदी की सरकार ने किया। भीमराव अंबेडकर जी सम्मान देने का काम किया। कांग्रेस ने 17 साल याद नहीं किया कि उन्होंने भारत रत्न दिता जाए। मोदी सरकार ने आके पूरा मान सम्मान दिता। मेरे गुरुआ की धरती पंजाब है, लेकिन करतारपुर कोरीडोर कांग्रेस ने नहीं बनाया 17 साल। तुसी मोदी जी की सरकार बनाई, करतारपुर कोरीडोर भी बना के दिता था नरेंद्र मोदी की सरकार ने बना के दिता। अजकल हेमकुंड साहब की यात्रा शुरू हो गई। बर्फ पई होंगी, लोगों को जाना कई बार मुश्किल होता है। रोपवे लगाने का काम किया नरेंद्र मोदी की सरकार ने। अफगानिस्तान के हमले होए, साडे सिख वीर भैणों को गुरु ग्रंथ साहब को 4 बारी जहाज भेज के बिल्कुल सैकड़ों सिख परिवार को सुरक्षित लैके आए, तो नरेंद्र मोदी की सरकार हिंदुस्तान से वापस लैके आए। इतने ही नहीं रुके मेरे वीरों के भैणों, गुरु नानक देव जी का 550वां प्रकाशोत्सव, गुरु तेग बहादुर जी का 400वां प्रकाशोत्सव मनाने का धूमधाम से पूरे देश काम किया, तो मोदी सरकार ने भारतीय जनता पार्टी ने किया। साडे साहबजादे की शहादत वीर बाल दिवस 26 दिसंबर मनाने का काम अज पूरा हिंदुस्तान करता है, तो नरेंद्र मोदी जी की शुरुआत के कारण करता है। आज तो पहले भी सरकार आई ना उस तरीके ना गुरुआ याद किया गया, ना उन्होंने शहादत ना ही उन्होंने काम काज ना ही भीमराव अंबेडकर जी हिसाब ने याद किया गया। साढ़े पंजाब च बहुत कुछ है, लेकिन कांग्रेस तो लेके आम आदमी पार्टी ने नशे बेचण वाले संरक्षण देने का काम किया है। मैं खुला आरोप लगाता दोनों पार्टियां से, जिन्होंने नशे बेचण वाले फड़िया होंदा तो पंजाब की जवानी अज बर्बाद ना होंगी होती। अज मां पे कहते ने मेरा बच्चा बचवे, चाहे बाहर निकाल दे विदेश चले जाए, पर इतों अपने जान बचावे कि नशे च ना पै जाए। इतने की सरकार इतने की पुलिस करती की है, हाथों से हाथ धर के बैठे ने। नशे बेचण वाले खुले घूमते ने, फिरौती मंगण वाले खुले घूमते ने, जोड़े जेलों बैठे ने गैंग भी चलाते, नशे भी बेचते ने। मूसे वाले के पिते आके कहना पैंदा है आम आदमी पार्टी वोटा ना दियो कि तुम मेरे मुंडे के कातलों फड़न का काम नहीं किया, इंसाफ देने का काम भी नहीं किया। यह करना पेगा। इन्होंने वे वे होर्डिंग लाए भगवंत मान जी ने अपने। ओ भाई भगवंत मान जी, मैं तो सोचता तू बाकी राजनेता छोड़ो, कलाकार तो सिगा ही, पर एक लाइन तो अपने मतलब भी ले लेंगे। मैं जो उत्तर प्रदेश के चुनाव का सह प्रभारी सीगा, असी उत्थे लाइन दित्ती योगी जी की सरकार ले, सोच ईमानदार काम दमदार, क्योंकि योगी जी की सोच ईमानदार सी काम दमदार सी। अतीक अहमद वर्गा जी की तूती बोलती सी, ओदी भी छुट्टी हुई है उत्थे, ओदे जिहड़े कारनामे सी ओदे करके जिन्ने उत्थे फसाद करन वाले गैंगस्टर सी, उत्तर प्रदेश की सरकार ने कार्रवाई की सारियां ते, पर पंजाब की सरकार के हाथ पैर कम जाते हैं। क्यों कम दे? मूसे वाले के पिता जी कहते काश पंजाब दे विच योगी वर्गा मुख्यमंत्री होंदा। योगी जी वर्गा की तुसी भारतीय जनता पार्टी के अटवाल साहब नूं जिताओ। मैं 9 महीने का टाइम तुहाडे तों मंगदा है, देखियो पार्लियामेंट च गूंजेगा कोई ता इंदर इकबाल सिंह अटवाल की आवाज उत्थे गूंजेगी मेरे वीरों दे कान। मौका तो दिओ, तुसी 9 साल कांग्रेस नूं दित्ते, मैं तुहाडे तों 9 महीने मंगण लई आया। अपने रिश्तेदारों को फोन करो कि मोदी जी ने एम्स देता, PGI अस्पताल देता, 1000 करोड़ की सड़कां देतियां, लेकिन मोदी जो 40,000 करोड़ के प्रोजेक्ट देने आते हैं तो पंजाब की सरकार साजिश रच के सड़क ब्लॉक कर देती है। देश के प्रधानमंत्री की सुरक्षा से खतरा पैदा हो जाता है। यहोजे तो पंजाब ने कदे नहीं देखा, आतंकवाद के टाइम से भी नहीं देखा। क्या यहोजे सरकार चलन गया? पंजाब अपने आप कर्जे च डुबिया पिया, लेकिन दिल्ली की सरकार आके 40,000 करोड़ मोदी सरकार देने आती है, तो भगवंत मान की सरकार साजिश रचती है कि आओ पंजाब अगे बढ़ेगा। 14 महीने हो गए, बड़िया बड़िया गल्लां कीती कि 1000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट लियावांगे, और 14 महीने डक्का नहीं तोड़िया इन्होंने। पैसे आने का दूर की गल सी, जड़े इत्थे दी इंडस्ट्री सी
पूछो इंडस्ट्री वाले उन्होंने बिजली के दाम किन्ने ज्यादा बढ़ गए ने। इत्थे फिरौती मंगी जाती, कमिश्नर मंगिया जाते, दलालियां खादिया जाती। मेरा पंजाब हसदा खेड़दा पंजाब सी, अगे वधदा पंजाब सी, खुशहाल पंजाब सी, ओनू कड़ी राह लै गए ने। अज पंजाब की छवि खराब होने तो बचानी है। मैं अज केवल एक बाई इलैक्शन की गल नहीं मैं कर रहा, 2007 के हिमाचल भी एक बाई इलैक्शन, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने धूमल जी कहा, प्रेम कुमार धूमल जी, वो विपक्ष के नेता थे उस टाइम, कि धूमल जी तुम लोग सभा का बाई इलैक्शन लड़ोगे, जितोगे तो फिर दिसंबर सरकार बनाओगे। उ होया 9 महीने तो घट साढ़े को टाइम से, वो एम पी भी बने तो उस तो बाद हिमाचल सरकार भी बनी। अज मैं इस मंच तो कह के जा रहा है, अज एम पी तुम सूटवाद साहब जिता के दौ, 2027 भारतीय जनता पार्टी सरकार भी पंजाब से बना के चलेगी। शुरुआत असं इतों करनी है। अच तुम इतने कमल का फुल खिला दो, अगे देखो पावरफुल अपने आप भारतीय जनता पार्टी हो जाएगी कमल का फुल खिलन तो बाद। आशीर्वाद साढ़े को एम पी होएगा लोग सभा बोलने लगी, तो एक गरंटी मैं दे के जा रहा। अटवाल साहब तुम जिताओ, एक एम पी तुम दो, दो एम पी हंसराज हांसी के अनुराग ठाकुर मुफ्त अपने काम ले पाओ, एक दे नाल दो फ्री। पर ए ना सोचियो ये आम आदमी पार्टी की बोतल वाली गल है, जिदा शराब बेचते दिल्ली जाओ एक दे नाल एक फ्री, वो शराब घोटाला करते ने। असी तो विकास करने एक एम पी दो एम पी फ्री दे रहे कि काम करके देवे। भाईओ तो भैनो आम आदमी पार्टी कहती कुछ है करती कुछ है, लुट के खा गए, बुरा हाल करता एक साल। लोग की कहते हैं बदला कि लीए, लोकतंत्र बदला वोट की चोट ना लिता जाता, वोट की यह चोट दो कि सेका गहरा लगे इन्होंने थोड़ा जहा। दूसरा कांग्रेस की गल आती है, कांग्रेस कहती भगवान राम सिगा ही नहीं काल्पनिक, बजरंग बली की आती तो भी विरोध करते ने, हनुमान जी का विरोध भी करते ने। हूँ जो कर्नाटक की जनता ने थोड़ा सेक लाया तो हूँ कहते ने असी आवेंगे मंदिर होर चंगे बनावेंगे। चुनाव आंदा तो इन्हों भगवान याद आने शुरू हो जाते, नहीं तो है प्रश्न चिन्ह खड़े करते हैं। मैं तुम्हें हाथ जोड़ के निवेदन करना आया, ज़्यादा टाइम नहीं लेना, वक्त बहुत ज़्यादा नहीं, असी सारे सीनियर नेतावान की गल सुननी, मेरे हाल 3 कार्यक्रम अगे हो रहा है, तुम सारे साढ़े वे नेतावान की गल सुन के जाइयो। मैं छोटा जहा भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता थोड़े तो आया हाथ जोड़न लड़ा, आशीर्वाद अपने वीर इंदर इकबाल सिंह अटवाल जी ने आशीर्वाद मंगने लिए, जोड़ा मेरे न कमल का फुल खिलाने लिए तैयार है, 10 तरीक नूं बटन दबाने लिए तैयार हो, और जोर दी नारा मेरे नाल लगा दियो, भारत माता की। जिन्हे हाथ खड़े नहीं हो मैं समझ लेना परिवार की वोटा दो ही पैनी है। भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे जय भारत।